जिन्देगे की राहों में, रण्जों गम के मेले हैं। कि जिन्देगे की राहों में रण्जों गम के मेले हैं दस्तों आप लोगों की बीच एक न्यू गजल प्रेस करने जा रहा हूं और आप गजल आप समझ गाये होंगे कि कौन सा गजल यह है कि यह गजल आप सुनों भी हैं वीडियो भी देखें हैं लेकिन हमारी आवाज में पहली बार आप सुने हैं कोशिश करूंगा कि अच्छा पैस करूंगे अपने के सामने तो आगे चलिए जिन्देगे की राहों में रण्जों गम के मेले हैं जिन्देगे की राहों में रण्जों गम के मेले हैं भीड है कयामत की और हम याकेले हैं कि इस दुनिया में भीड बहुत है इस दुनिया में भीड बहुत है और जो जिससे सची महबत किया हो और उसका साथ छूट गया हो तो क्या करें अकेला ही रहेगा तो अकेला रहने वाली की वज़ा यहीं है जिन्देगी की राहों में रंज गम के मेले हैं भीड है कयामत के और हम अकेले हैं जिन्देगी की राहों में रंज गम के मेले हैं भीड है कयामत की और हम अकेले हैं क्योंकि अपना तो सहारा देन वाला कोई नहीं है तो अकेला ही जिन्देगी की राहों में रंज गम के मेले हैं भीड है कयामत की और हम अकेले हैं जिन्देगी की राहों में रंज गम के मेले हैं और सुनें यही पर क्या होता है अगर जब किसी का साथ नहीं होता है जब किसी का सारा तूर जाता है जब दिल तूरता है तो क्या आवाज आती सुनें आईने के सट उकड़े हमने करके देखे हैं भीड में तनहा थे सव में भी अ केले हैं भीड में ये तनहा थे सव में भी अकेले हैं भीर तो तनहा थे सव में भी अकेले हैं क्योंकि जब अपना सहारा कोई नहीं है तो अकेला ही रहे तो आगे चलिए जिन्दगी की राहों में रंज गम के मेले हैं भीड है कयामत की और हम याकेले हैं जिन्दगी की राहों में रंज गम के मेले हैं आईने के साथ कुड़े हमने करके देखे हैं भीड में इतन हाथे भीड में इतन हाथे साव में भी अकेले हैं भीड में इतन हाथे साव में भी अकेले हैं भूल ना था तो ये एकरार किया ही क्यूं था बेवफा तुने मुझे प्यार किया ही क्यूं था बेवफा तुने मुझे प्यार किया ही क्यूं था शिर्फ दोच्यार सवालात कर मौका दे दे हम तेरे सहर में आए हैं मुझा फिर की तरह हम तेरे सहर में आए हैं मुझा फिर की तरह शिर्फ एक बार मुलाकाति का मौका दे दे हम तेरे सहर में आए हैं मुझा फिर की तरह हम तेरे सहर में आए हैं मुझा फिर की तरह शिर्फ दोच्यार सवालात का मौका दे दे हम तेरे सहर में आए हैं मुझा फिर की तरह हम तेरे सहर में आए हैं मुझा फिर की तरह हम तेरे सहर में आए हैं मुझा फिर की तरह हम तेरे सहर में आए हैं